हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ न्यूट्रिशनिस्ट देबोष्मिता। आज आपके साथ मैं शेयर करूँगी एक आयुर्वेदिक काढ़ा जो आपको कोल्ड एंड कफ से बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करेंगे। बहुत ही इजी है बनाना, घरेलू कुछ इंग्रेडिएंट्स से ही झट से बन जाते हैं, मगर आप ये रेगुलर वाइज लोगे तो आप फ्लू से अच्छे से लड़ पाओगे। तो फर्स्ट मैंने ले लिया है एक पैन में फ्रेश वाटर, उस पर मैं डाल रही हूँ तुलसी के पत्ते, क्लोव्स, सिनेमन एंड ब्लैक पेपर। अब मैं उसमें डालूंगी बे लीव्स मतलब तेज पत्ते। अब मैं डाल रही हूँ क्रश किया हुआ जिंजर। अब इस सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं 10 मिनट्स तक अच्छे से बॉईल करने दूंगी। ऑल इंग्रेडिएंट्स आर वेरी गुड एंटीऑक्सीडेंट, स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट जो आपको प्रोटेक्ट करेंगे इस बैक्टीरिया, वायरस, फ्लू से। जो आपको फ्री रेडिकल जो होता है ये वायरस, उसको बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करते हैं और हमारे बॉडी को एकदम इम्यून बूस्ट करते हैं। तो ऐसे रेगुलर 2 टाइम्स अगर पिएंगे, और उसमें मैं डाल रही हूँ प्लम मिश्री मतलब ताल मिश्री जो स्वीट होता है, मगर ये बहुत अच्छा सर्दी खांसी से हम लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं। तो बच्चे से बड़े सबको पसंद है, आप भी ट्राई कीजिए एंड कोल्ड कफ से खुद को प्रोटेक्ट कीजिए। सो टेक केयर, बाय बाय।